ये इंजन की आप खूबसूरती चेक कर सकते हैं। ये गाड़ी की जनरल ट्यूनिंग होने के बाद फिनिशिंग है अलशीफ ऑटो की। अगर आपकी गाड़ी का कोई इंजन का प्रॉब्लम आ रहा है, मिसिंग कर रही है, मिस फायर कर रही है, फ्यूल माइलेज में मसला दे रही है या इंजन गंदा है, तो हमारी कोशिश होती है इंजन को आफ्टर ट्यूनिंग इस तरह खूबसूरती से साफ करके अच्छे तरीके से, ताकि जो कस्टमर काम करवाए उसको पता हो कि मैंने ये काम किया, करवाया है, और जिसने काम किया उसको पता हो कि मैंने इस काम की मेहनत की है और इस काम की मैंने लेबर लेनी है। गाड़ी का काम हमेशा अच्छे और साफ सुथरे सुथराई के साथ काम करवाएं, गंदे हाथों से बचाएं। अगर गंदे हाथ लग जाते हैं तो फौरन उसको साफ करवाएं, ताकि आपकी गाड़ी का पेंट वगैरह या इंजन के ऊपर जो दाग वगैरह वो ना लगे। अलशीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार।